अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ मोबाइल रिपेयरिंग चैनल मोबाइल रिपेयरिंग के साथ गज़नफ़र इकबाल। आज जो हम आपके लिए वीडियोस लाए हैं, हमारे पास नोकिया के काफ़ी न्यू मॉडल आए हैं, तो उनकी हम आपको डिटेल बताना चाहते हैं कि उनमें क्या क्या खूबियाँ हैं और इनकी क्या डिमांड्स हैं और कैसे ये मोबाइल्स हैं। हमारे पास सबसे फर्स्ट पेज पे जो मोबाइल है ये है नोकिया 8110 4G। ये बहुत ही अच्छा मोबाइल है। इसकी जो कैपेसिटीज़ है वो आपके सामने है। ये देखें, इसकी डिस्प्ले इतनी है और ये 1.1 GHz है। और ये इसकी रैम जो है 512 MB है। और इसका डिस्प्ले साइज़ ये है 2.45 इंच। और इसका कैमरा जो है 2 MP मेगापिक्सल है LED फ्लैश लाइट है। और बैटरी जो है 1500 mAh है। और इसकी कीमत जो है 4799, मतलब कि 4800 के करीब करीब है। ये है हमारे पास मॉडल। और मॉडल है हमारे पास नोकिया 106 2018। ये 4 MB इसकी रैम है। और डिस्प्ले साइज़ 1.8 इंच है। और इसका जो है साइज़ ये है। बैटरी जो है इसकी 800 mAh है। और इसकी जो ख़ास बात है वो इसकी कीमत बहुत ही मामूल है, 1250 रुपये, 12,049 रुपये। इसकी बोरी बहुत ही माकूल कीमत है। तो ये जो है आसानी से लोग ख़रीद सकते हैं। तो इनमें से जो भी मॉडल आपको चाहिए उसके लिए आप हमारे साथ, हम आपको नंबर देंगे, आप हमसे रब्ता करें, हम आपको मोबाइल जो है से भेज देंगे। और मोबाइल जो है हमारे पास वो ये है नोकिया 216 डबल सिम में। इसकी बहुत ज़्यादा महंग है, बहुत ज़्यादा चाहता है इसको लोग, बहुत ज़्यादा चाहते हैं और ख़रीदना भी चाहते हैं। इसकी 16 MB रैम है और डिस्प्ले साइज़ 1.4 है। और ये सारी कैपेसिटीज़ जो हैं आपके सामने हैं। ये इसकी कैपेसिटीज़ हैं और इसकी जो कीमत है वो 2200 रुपया माकूल कीमत है। तो ये आप ख़रीद सकते हैं इस कीमत में। इसके बाद जो सबसे लेटेस्ट मॉडल आया है 3310। ये जो है सबसे लेटेस्ट मॉडल भी है और इसकी चाहत भी बहुत ज़्यादा है। इसको ये मतलब कि जो पुराने वर्जन में था, ये नाम तो वही है लेकिन इन्होंने चेंज करके नोकिया वालों ने भेजा है। ये भी हमारे पास मौजूद है। इसकी कीमत है 3100, मतलब कि 3200 रुपये। और इसकी ये जो है ये सब इसकी कैपेसिटीज़ हैं जो आपके सामने हैं स्क्रीन पे। तो इसके अलावा नोकिया 150 डबल सिम में आया है। इसकी कीमत 1500 रुपये है। और इसकी ये डिटेल है आपके सामने जो है, आप गौर से देख सकते हैं। ये हमारे पास कुछ मॉडल हैं। और भी एक मॉडल आया है हमारे पास नोकिया 105 2017। ये थोड़ा पुराना है। ये 1000, मतलब कि 1020 रुपये या इतने का मिल जाएगा आपको। इसकी ये कैपेसिटीज़ है। ये थोड़ा मॉडल पुराना है और इसका वर्जन भी पुराना है। तो इस तरह के हमारे पास काफ़ी मोबाइल और भी पुराने मॉडल हैं। ये है नोकिया 130 2017। ये 1550 रुपये का है। इसकी ये कैपेसिटीज़ वगैरह है जो आपके सामने हैं। बाकी बिल्कुल जो पुराना एक मॉडल था 105, वो भी हमारे पास मौजूद है। वो 11,050 रुपये का आपको मिलेगा, 50 का मिलेगा। वो ये मॉडल है। और इसकी ये डिटेल है। ये पुराना मॉडल, ये सिंगल सिम में, एक सिम में होता है ये। इसके बाद नोकिया 515 डबल सिम में, इसकी 64 MB रैम है। और इसकी ये कैपेसिटीज़ हैं 2.4। ये बहुत ही खूबसूरत मोबाइल है। ये आपके सामने है। ये इसकी शेप है। इसका कैमरा 5 मेगापिक्सल है। बैटरी 1200 mAh है। और इसकी कीमत 9299, मतलब कि 9300 रुपये इसकी कीमत है। ये देखिए, बहुत ही अच्छा मोबाइल है। इसके बाद हमारे पास और मोबाइल है नोकिया 130 डबल सिम में। ये डबल सिम में न्यू वर्जन है, ये न्यू मॉडल है। मतलब जो पहले वाला था वो पुराना मॉडल था, तो ये न्यू मॉडल है। ये 1699, मतलब कि 1700 रुपये में इसकी जो है कीमत है। ये हमारे पास कुछ मोबाइल हैं और भी काफ़ी सारे पुराने मॉडल हैं। ये काफ़ी पुराने मॉडल है, तो ये कम लोग ख़रीदते हैं। नीचे वाले जो हैं, मतलब कि ये जो हैं, ये हमने आपको काफ़ी डिटेल बताई है। तो थैंक यू।
वॉच्ड, आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारी